दिल्ली एनसीआर में पटाखों को लेकर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला आया है। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली एनसीआर में पटाखों की बिक्री पर बैन लगा दिया है, यानी इस बार पटाखे नहीं बिकेंगे। मामले की सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने बिक्री पर रोक हटाने से इनकार कर दिया। ये रोक 31 अक्टूबर तक लगी रहेगी। 1 नवंबर के बाद व्यापारी पटाखा बेच पाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि हम देखना चाहते हैं कि दिवाली पर पटाखों की बिक्री पर बैन लगाने से एयर क्वालिटी पर कुछ असर पड़ता है या नहीं। कंपनी वाले से, मुर्गा कलेश्वर वाले से बात हुई थी, प्रदूषण कम में पटाखे बनाएंगे। अभी इस बार की दिवाली हो जानी चाहिए। अगली बार केस जैसे कंपनी वाले लड़ रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट का ठीक है फैसला, ठीक है, चलो हम मानते हैं। प्रदूषण भी तो कम हो, कोई तो हल तो होगा। हल तो कंपनी वाले निकाल ही लेंगे। अगर ये बैठ के बात करें, उन्हें दिवाली तो बननी चाहिए, हिंदुओं का एक ही त्यौहार है। अगर इन्होंने पटाखा बैन ही करना था तो पटाखा खोला क्यों था? हमें लाइसेंस इशू क्यों किए थे? जब लाइसेंस इशू हो गया, मैंने माल मंगा के रख लिया, माल ले लिया, अब मैं उसे कहाँ बेचूंगा? मेरे साथ एक नहीं 5-7 लेबर जुड़ी हुई है, वो सारी कहाँ जाएगी? यानी मेरे पास जो पैसे मैंने कहीं से चाहे अपनी जेब में चलाया, किसी से मांग के लिए माल लगाया, वो मेरा पैसा कौन देगा? इन्होंने कह दी बैन कर दिया पटाखा जी, मत खोलो। अब मैं कहाँ लगाऊंगा? वो मैं कोई बजा तो नहीं सकता। मैं चाहे तो 2000, 3000, 5000, 10,000 के बजा लूंगा, अपनी रिश्तेदारी में उनको दे दूंगा। बाकी पैसा कहाँ से लाऊंगा? जिनसे मैंने पैसा ब्याज पे उठाया है या कैसे उधार लिया है, उनका मैं पैसा कहाँ से दूंगा? ये इनके फैसलों को देख के मैं अपने ऊपर आग लगा लूं क्या मिट्टी का तेल डाल के? कि रिटेलर दुकानदारों को जब सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिए थे, पिछले साल 900 कुछ लाइसेंस बटे थे, उनके आधे दिए जाएं, और आधे देने के बाद आज 500 लाइसेंस जिन लोगों को मिल चुके हैं, उन लोगों ने व्यापार अपना माल खरीद लिया है। क्या व्यापारी कहाँ जाए? कोई भी एक याचिका दायर कर देता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उस याचिका को सुप्रीम कोर्ट देखते हुए तुरंत आदेश भी दे देती है। मैं आदेश का पालन करता हूँ, मैं सम्मान करता हूँ सुप्रीम कोर्ट का, पर वो व्यापारी कहाँ जाए, अपना माल लेकर कहाँ जाए? या सुप्रीम कोर्ट आदेश दे कि वह व्यापारी कुछ दिनों के लिए चाइनीज़ पटाखे पर रोक लगाई गई, मानता हूँ, ठीक है, हम लोग वो नहीं बेचते। जो भारी पोल्यूशन है उनको ही रोक लगा के हमें इतना न्याय दे दे कि 4 दिन की हमें समय दे कि जो व्यापार हमारा माल खरीदा हुआ है उसको बेचा जाए और हमारी न्याय मूर्ति की जाए।